गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय चैनल। कृषि दर्पण। यहाँ पर हमारे देख रहे हैं हमारी मुर्गियों की माँ जो है उसको हमने बाहर छोड़ दिया, बच्चों का अंदर रख दिया है ताकि बड़े मुर्गियाँ उसको डिस्टर्ब ना करें। एंड हमारे जो 10 बतख के बच्चे थे उनको हमने छोड़ दिया, वो यहाँ पर हमारे ट्यूबवेल के साइड में घूम रहे हैं। छोटे छोटे 10 बच्चे हैं एंड कुछ दिनों में और भी निकलेंगे। ये देख रहे हैं। बाकी जो है हमारे ये रहे घर के मुर्गी के देसी प्योर ब्रीड चिक्स जो होते हैं वो वाले। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू गाइस फॉर वॉचिंग।